भाई हम लोग मंदिर आए थे और अभी बारिश में फंस गए। वापस जाने के टाइम में देखो कितना बारिश हो रहा है। चारों तरफ का नज़ारा जो है बहुत शानदार है और बारिश हो रहा है। हम सतीश भाई और बिट्टू सब लोग मंदिर आए थे, ठीक है। अभी यहाँ से कहाँ जाए, पूरा तवा के तवा तोड़ बारिश हो रहा है, ठीक है। अब कैसे क्या करना है जी? यहीं पे रहना है और बारिश का मजा लेना है। तो इसका हम लोग सहारा ले रहे हैं, नारियल के पेड़ का सहारा ले रहे हैं। पूरे एक हफ्ता काम करने के बाद हम लोग, हाँ मतलब संडे को हम लोग सोचते हैं कि हाँ भाई हनुमान जी का दर्शन किया जाए। तो रूम से कम 2-3 किलोमीटर दूर है यहाँ पे, ठीक है, मंदिर है हनुमान जी। मैंने अंदर का रिकॉर्डिंग करके दिखा नहीं पाया आप लोगों को, हाँ, लेकिन देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा, आप देख सकते हैं। तो यहाँ का मंदिर भी भव्य है, बहुत सुंदर मंदिर है। राम जी और हनुमान जी का मंदिर है। तो हम लोग अभी फंस गए हैं बिट्टू।